नमस्कार, प्रणाम, पहला उषा तिवारी अल्मोड़ा वाले के ब्लॉग में आप लोग का स्वागत है। मेरी ब्लॉगिंग की स्टार्टिंग हो रही है सुबह के 9 बजे से और मेरे ठीक घर के सामने से यहाँ से आके गैया देख रही है और कुत्ता भौंक रहा है, हमारे शांति भौंक रही है और क्या बोलते हैं, हमारे जंगलों में पता नहीं क्या रखा है, सुबह-सुबह इतनी गंदी-गंदी आवाज़ निकाल रहा है। और सुबह-सुबह घर के सामने काफ़ल का पेड़ है पर इसमें काफ़ल लगे हैं पर इसमें घास का लूटा लगा रखा है। इसमें गैया को खिलाने के लिए सूखी घास रखी है। जिसको जितनी ज़रूरत पड़ती है उसी हिसाब से अपना घास लेके जाते रहते हैं और इसमें काफ़ल लगे हैं ढेर सारे। इसके नीचे रोड है, रोड के ऊपर ही काफ़ल का पेड़ है। तो टेस्ट करते हैं काफ़ल कैसा हो रहा है। मस्त हो रखा है। आप लोग भी आइए और काफ़ल खाइए। मेरे वीडियो के माध्यम से आप लोग भी आके काफ़ल का टेस्ट खा सकते हैं, ऐसे ही ले सकते हैं। और जंगलों में हो रखी है अभी घास और जिसको किड़माड़ू खाना है किड़माड़ू भी खा सकते हो मेरे दोस्तों। लीजिए आप भी खा लीजिए। और देखिए रूमखाने की अम्मा यहाँ बैठी है और आंगनबाड़ी भी खुल चुकी है। सुबह सुबह आंगनबाड़ी वाली भी आ चुके हैं। और देखिए हमारे घर के सामने पूरा जंगल हो रखा है। जंगल यहाँ जंगल एरिया बना दिया जैसा लग रहा है जंगल हो। पूरे पेड़ ही पेड़ हो रखे हैं जंगल बाँच के, पूरे जहाँ बाँच के जंगल पेड़ हो रखा है। वैसे लोग आप लोग देख सकते हैं और घास भी हो रखा है। दोस्तों मेरे ब्लॉग कैसे बन रहे हैं, पहाड़ आके मैंने जितना भी हो सका है उतनी ब्लॉगिंग कर रही हूँ। और दोस्तों आज मेरी तबीयत भी ठीक नहीं, आज मेरा तब भी मैं ब्लॉगिंग कर रही हूँ। देखिए दोस्तों हमारी शांति ऐसे देखिए हमारे घर के सामने ही, मैं अपने घर के सामने से ही ब्लॉगिंग कर रही हूँ। और मम्मी देखिए ऊपर गई है, पता नहीं क्या आवाज़ आ रही है गंदी गंदी, पता नहीं क्या आ गया जंगल में आज। देखिए दोस्तों कितना ऊबड़ खाबड़ रास्ता है, इसी रास्ते से मैं जा रही हूँ। किसी की दोस्तों गाय मर गई थी तो गाय उन्होंने ऐसे ही गड्ढे में डाले थे तो अब उसकी हड्डियाँ ऐसे निकल रही है। देखिए गांव में ऐसे ही होता है दोस्तों। देखो जगह लूटे लगा रखे हैं जंगलों में। देखो देखो दोस्तों पहली बार इस पेड़ में भी आए हैं काफ़ल। इसमें तो टेस्टी टेस्टी काफ़ल लग रहे हैं मेरे को, तो पहली बार ही आए हैं इसमें काफ़ल। देखिए दोस्तों आप लोग भी आइए काफ़ल का मज़ा लीजिए।